हेलो फ्रेंड्स, आज हमारे साथ हैं मिस्टर नितिन जैन जी। जी सर, कहाँ से आए आप? मैं बरेली से हूँ। जी, क्या परेशानी थी आपको? नेक में प्रॉब्लम थी, उसकी वजह से फोल्डअप में पूरे हाथ में दर्द लेफ्ट आता हैंड था। में दर्द था। ये कब कब रहता था दर्द? सोने के बाद ज़्यादा था, हाँ, बाकी दिन भर रहता था लगभग। दिन भर पेन रहता था। ठीक है, आपकी जो कल थी वो कायरोप्रैक्टिक की फर्स्ट सिटिंग हुई थी ठीक आपकी। है। ठीक है, तो कैसा है पेन आपका और ट्रीटमेंट के बाद में कितना रिलीफ है कायरो आपका? के बाद 70 से 80% आ रहा है। हाँ, और गर्दन में जो टाइटनेस थी वो भी टाइटनेस थी कम वो हो कम गई हो गई है। हाथ में जो दर्द आता था वो भी बहुत आ रहा है, उसमें बहुत आ रहा है। ठीक है। यहाँ का पता कैसे चला था आपको? एक फैमिली फ्रेंड्स के द्वारा। ठीक है, तो उन्होंने क्या बताया आपको? वो संतुष्ट थे पूरे, अच्छा, उनका क्योंकि ट्रीटमेंट यहाँ पर हुआ? ट्रीटमेंट था यहाँ पर हुआ था। उनकी L4 L5 में प्रॉब्लम थी, अच्छा, तो वो मुझे जो ट्विस्ट हो गए थे, अच्छा, तो यहाँ अच्छा। से वो उनका कहना था कि मैं स्ट्रेट हो गया, सीधा हो गया। ओके, ओके। तो उससे उनको बहुत राहत मिली है। ठीक है, उनने हमको यहाँ का एड्रेस दिया, ओके। और मम्मी को भी लेके आया साथ में मैं, और मेरे को भी, ठीक मेरे है, को बहुत फ़ायदा है। जैसा उनने बोला था वैसा आपको ट्रीटमेंट मिला है यहाँ पर? बिल्कुल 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 फुल संतुष्ट है। संतुष्ट हैं आप फुल ट्रीटमेंट से? संतुष्ट। ठीक है, ओके। और कुछ बोलना चाहते हैं ट्रीटमेंट में? नहीं सर, बस ठीक है। ओके, थैंक यू। थैंक यू।